और महालक्ष्मी सेल्स आपके लिए तैयार है लेटेस्ट कंज्यूमर अपलायसेज के साथ ब्रांडेड एयर कंडीशनर्स बेस्ट ब्रांड, बेस्ट के साथ आपके लिए अवेलेबल है महालक्ष्मी सेल्स में एयर कूलर जो आपके पूरे घर में ठंडी हवा से आपके दिन को और खुशनुमा बनाए सिंगल डोर रेफ्रिजरेटर डबल डोर रेफ्रिजरेटर इन्वर्टर बैटरी डीप फ्रीजर्स कूलर एलईडी टेलीविजन Water water उल्हागर तीन पवई चौक इधे राज्य विमा कामगार योजना रुग्णालय कर्मचार नहीं है अभी गंभीर तक है याच पार्श्वभूमीवर अंबरनाथ विधानसभा राष्ट्रवादी काँग्रेस पार्टीचे अध्यक्ष पियुष वाघेला युवा अध्यक्ष नरेश साळवे आणि अविनाश बिराडे यांनी आज शिष्टमंडळांसह रुग्णालयाला भेट देऊन प्रशासनाकडून स्पष्टीकरणाची मागणी केली माहितीनुसार या रुग्णालयातील कर्मचारी महाराणा लेबर कॉन्ट्रॅक्ट एजन्सी मार्फत कार्यरत आहेत आणि लेबर कॉन्ट्रॅक्टर कडून पगार रोखून धरला गेलाय अशी माहिती समोर आली आहे या संदर्भात पियुष वाघेला यांनी रुग्णालय प्रशासन आणि लेबर कॉन्ट्रॅक्टर यांना सात दिवसांचा अल्टिमेटम देत इशारा दिलाय की सात दिवसांच्या आत कामगारांना पगार दिला गेला नाही तर राष्ट्रवादी काँग्रेस पार्टीच्या वतीने आंदोलन छेडण्यात येईल का निवेदन, निवेदन आह की है महाराणा एजेंसी करके ये महाराष्ट्र राज्य सरकार के टेंडर उनको मिला है महाराष्ट्र के सभी कामगार हॉस्पिटलों का और वो ब्लैक लिस्टेड एजेंसी है महाराणा एजेंसी जिसने नागपुर में कामगारों के साथ अन्याय किया 100 से डेढ़ सौ लोग उपासन पे बैठे गांधी मलाड और आज उल्लासनगर की बारी है ऐसे तमाम महाराष्ट्र के सभी कोनों में कामगार महाराणा एजेंसी जो है ये कामगारों को पगार नहीं दे रही है टाइम पे लोगों को भुखमरी का टाइम आया है और दूसरी बात इनके दलाल लोग इनके मैनेजमेंट लोग जो नए कामगारों को काम पे लगने के लिए पैसे की मोटी रकम की मांग करते हैं और जो जूने कामगार है उनको पगार न टाइम पे देके के, के मजबूर होके वो काम छोड़ देवे या तो फिर उनको कंटिन्यू काम करना है तो उनसे भी एक मोटी रकम मांगी जा रही है कि तुम ये रकम दो तो तुम काम पे कार्यरत रहोगे इसलिए इन कामगारों का महाराष्ट्र के सभी रुग्णालय के अंदर ये नगर का कामगार हॉस्पिटल है हमने यहाँ पे आपके न्यूज चैनल के माध्यम से देखा है आपने के जो शासन के जो अधिकारी यहाँ पे काम पे वो भी त्रस्त है ये एजेंसी के खिलाफ कि ये एजेंसी कामगारों का पगार देती नहीं है तो आज हमने ओरली एक विजिट किया हमारे सभी कार्यकर्ताओं के साथ कि हमने मांग की कि आने वाले सात दिन के अंदर कामगारों को पगार उनका उनको मिल जाना चाहिए क्योंकि आगे रक्षाबंधन गणेश उत्सव ऐसे तमाम हिंदू धर्म के जो फंक्शन है और त्यौहार है तो लोगों के अंदर घर घर में पैसों की किल्लत रहती है जरूरतें रहती है यही पगार के नाम पे उनके घर चलते हैं इनकी माता यहाँ काम करती है तो उनके घर के कोई जो मर्द होते हैं वो छोटे मोटे कोई ऑटो चालक है कोई बिगाड़ी काम करते हैं लेकिन इस बारिश के मौसम में उन लोगों को पगार ना मिले तो लाइट बिल कहाँ से भरेंगे घर का राशन कहाँ से खाएंगे इसलिए आज हमने यहाँ के जो भी शासन अधिकारी जो अधिकारी लोग थे जो दलाल की टीम थी वो नहीं मिली वो भाग गई लेकिन आपके न्यूज चैनल के माध्यम से मैं यही कहना चाहता हूँ कि आने वाले सात दिन के अंदर अगर इन कामगारों को पगार नहीं दिया तो राष्ट्रवादी कांग्रेस पे उतरेगी और इनको धड़ा सिखाने के बगैर रह नहीं पाएगी और एजेंसी को रद्द किया जाए महाराष्ट्र से हमारी सरकार से मांग रहेगी आने वाले समय में हम पत्र व्यवहार करके मांग जरूर करेंगे कि ऐसी एजेंसियों को कोई भी ऐसे टेंडर ना दिया जाए जो जनता के साथ भ्रष्टाचार करते ब्यूरो रिपोर्ट स्वानंद मीडिया उल्लासनगर ताजा घड़ा स्वानंद न्यूज ला सब्सक्राइब करा बेल आईकॉन वर क्लिक करा